चल रहे मारे में एक एक लाइन से सबको बताना शुरू कर रहे पढ़ाना कर करिए मास्टर। अरे खुश हो बदमाशी बहुत करता है तो तुम्हारा बदमाशी है मास्टर। तुम्हारा बाबूजी को बोल देगा बदमाशी करेगा। सब बैठो आज सबसे पहले अपना अपना हाजिरी बोलो ठीक है। हाँ तो भोगासु भगवान यस अरे रामचो आई बनी आधे से पाउस हम ये बनी अरे मीठा भगवान खुशुजा 25 साल। हाँ ठीक है। अब बेलावली कुमारी मंटूनी बाबू स्टेरिंग कहाँ। अरे ये सब बोलना चाहिए कहाँ हो स्कूल में आया रब खान कलर के तो बाहर का मुर्गा बना देगा। आप पेंटरवा माझी कहाँ शाम सीखिया कहाँ है बोलो यस सर। हाँ त्रिकोल दास जय भारत। हाँ ही लगा तो तरक्की करेगा गाँव का नाम रोशन करेगा। ये बता दो सर हम ABCD याद कर लिए हैं। अच्छा तो सुनाओ सर। ABCD याद किया चाहिए एलिमेंट्री का राष्ट्रीय विद्यालय साइलेंट। हाँ गुरुवर ऐसा नहीं एक बार आपको ऐसा सुना। अच्छा ऐसे तो नहीं याद है सर। तो ठीक है मार खाने के लिए रेडी हो जाओ। ना सर सुनाते हैं ना सुनाते याद है ऐसे एप्पल बी से बड़का एप्पल सी से छोटका एप्पल डी से दूसरा एप्पल ई से और एप्पल एफ से पकड़ का एप्पल जी से गोल एप्पल एच से हमारा एप्पल ऐसे इतना एप्पल जे तो जाम नहीं खाएंगे एप्पल कैसे कैसे नहीं खाइएगा एप्पल ऐसे लेबे पड़ेगा एप्पल मुझको नहीं चाहिए एप्पल एन से ना कहाँ खरीदा हो एप्पल ओहो फिर आप नहीं खाएंगे एप्पल टी से नहीं ना पेट भर गया ना एप्पल खा के टी से क्यों क्योंकि बाद में नहीं मिलेगा एप्पल। आज तो रोज अगर खाओगे ना एप्पल तो एक से सेहतमंद रहोगे एप्पल खा के। टी से तुमको नहीं मिलेगा बाद में एप्पल। टी से इधर कहाँ देख रहा है एप्पल बे जी से वेरी वेरी टेस्टी एप्पल। डब्ल्यू से डब्ल्यू बेटा आप तो खा लो एप्पल। एक्स से एक्समस के दिन भी मिलेगा एप्पल। वाई से यू मुना खिलाओ देख के एप्पल। जेड से जरा 1 किलो तलना एप्पल। ठीक है ना सर अब घर जाए। ये बच्चा लोग हाजी अब आके हम बनाएंगे आज तुम लोग मैं तेरी इश्क का इम्तिहान चाहता हूँ। अच्छा मैं तेरी इश्क का इम्तिहान चाहता हूँ। हमेशा जला हूँ जलन चाहता हूँ। अच्छा मेरे दिल से पूछो कि मैं क्या चाहता हूँ। क्या चाहता हूँ तेरी आंचल का कफन चाहता हूँ। लेकिन ऐसे ना कैसे हिने वो कैसे सुनो कैसे बोला अरे जब हो जाना तारा नहीं चढ़ी भाई दिखारा बुझाई तो देखो तरफ का हम तो मुस्कियाई। हां अच्छा बार सारू भाई बा अरे जब हो जाना शंकर भगवान करी शंकर भगवान एगो शंकर भगवान हाँ एगो शंकर भगवान। अरे जब हो जाना कि सैया मिले गैया अरे चढ़ल तिलक फेर वही की तुम्हारे Thank you.
लड़का हो हाँ और रोहतास जिला हाँ देह कंपनी हाँ दिलीप जी के भाषा सुनले बड़े दिलीप जी के हाँ वहाँ अच्छा होला। हम बताओ तनी हाँ बताओ। तैयार कर ले हाँ यार करो। देवरी ना ये फाटका हो कहे ना दे रही। अभी ससुराल के गाछका शुरू करब नु हाँ तो पुल नीचे हो जाएगी कैसे। अरे जब हम जानती अरे जब हम जानती कि हर लहरारू मिली ठंडा अभी तारा जो ठंडा दिमाग से बात करत है गरम दिमाग हो जी ना हाँ तो इसे तारा के रहे ना दिन। अरे जब हम जानती कि हर लहरारू मिली ठंडा तो जानता क्या करती क्या